अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल हैं आपके? खैरियत से हैं? ये गॉय व्यूअर्स, आज हम ये सीलिंग फ़ैन है और सीलिंग लाइट्स इसको लगाने का तरीका हम दिखाएंगे कि सीलिंग फ़ैन और लाइट्स किस तरीके से लगती हैं। सिंपल है, हमने वायरिंग पहले कर चुके हैं। ये 2 बाय 2 का सीलिंग फ़ैन है जो सीलिंग के ऊपर ही लगता है, और ये 2 बाय 2 की सीलिंग लाइट्स हैं। ये 2 बाय 2 की फ्लैट सीलिंग लाइट्स हैं फ़िलिप्स की। तो इसमें जो है ये सर्किट्स लगे होते हैं। तो इसमें सिर्फ 2 तार जोड़ने होते हैं, न्यूट्रल फेस। बाकी की सर्किट की मदद से ये चलती है। अच्छी काफ़ी रोशनी है इसकी। 2 कलर्स में आती है, वाइट और गोल्डन। तो ये देख सकते हैं गाइस आप, सर्किट्स इसके अंदर लगा हुआ, और ये इसके कनेक्शन हमने कर दिए न्यूट्रल फेस इसका जोड़ के। पहले सर्किट्स में न्यूट्रल फेस आता है, फिर सर्किट के थ्रू ये आगे लगे हुई आपको देख सकते हैं। तो इस क्लिनिक्स में टोटल 4 लाइट्स हमने लगाई हैं, 2 बाय 2 की। इसकी रोशनी काफ़ी अच्छी है। तो आप देख सकते हैं ये खूबसूरत लाइट्स हैं। ये सीलिंग फ़ैन है, ये 4 लाइट्स और एक फ़ैन हमने लगाया है। फ़ैन के कनेक्शन भी अभी हम आपको दिखाएंगे। ये देख सकते हैं आप, ये फ़ैन के कनेक्शन है। ये पहले न्यूट्रल हम जोड़ रहे हैं इसके अंदर। ये न्यूट्रल को कॉमन होता है न्यूट्रल सबका, तो न्यूट्रल को जोड़ के इसके बाद ये इसकी हाफ़ है, सेपरेट हाफ़ है इस फ़ैन की। तो वो जोड़ेंगे हम। रिमोट के ऊपर ये फ़ैन होता है, सीलिंग फ़ैन। तो इसके कनेक्शन हमने कर दिए हैं। ये भी 2 बाय 2 का फ़ैन है। 4 लाइट्स हैं और 2 फ़ैन क्लिनिक्स हैं। उसके अंदर हमने ये पंखे और लाइटें लगानी थी, जो हमने आज ये सीलिंग फ़ैन और लाइट्स लगाई हैं। ये देख सकते हैं आप गाइस, बिल्कुल फिक्स हो जाता है इसके अंदर। ये देखें, ये फ़ैन बिल्कुल खूबसूरत लगते हैं ये लाइट्स और फैंस। देखें आप।